बसमिल्लामसाला सईदिया इबल सलीम मोहतरम नाजरीन करामक वरह वरक़ुरीम में ताला का फरमान है बरतील कुरान तरतीला क़ुर करीम को तरतील के साथ पढ़ो तो कुरने करीम पढ़ने के आम तौर पर तीन तरीक़े हैं जो कि दुरुस्त हैं और जो कुर किराम और फाज के नज़दीक इख्तियार किए जाते हैं स्क्रीन पर आपको नजर आ रहे हैं पहला तरीका तरतील का है और कुरान करीम में भी हुक्म है कि कुरान करीम को तरतील से पढ़ो अब जो कुरान करीम में जो लफ्ज़ तरतील है ना वो असला मानों में नहीं जिसमें उसको क्रा किराम इस्तेमाल करते हैं बल्कि वो जो कुरान करीम में तरतील का हुक्म दिया गया है वो इन तीनों तरीकों को शामिल है तरतील तदवीर और हदफ ये अपनी आसानी के लिए क़ुर के राम ने जो है ये तीन अलाहत इस्तेमाल की हैं और ये तीनों तरीक़े राय हैं इनके मुताबिक पढ़ते हैं और फवायद तजवीज को सामने रखकर पढ़ा जाता है उनकी रिहाय से तो लिहाजा तीन तीनों तरीके दुरुस्त हैं पहला है तरतील क़ुरान करीम को बहुत ठहर ठहर कर इतमान के साथ मखारिज और सिफात का लिहाज करके पढ़ना जैसे जलसा ये महफिल में तिलावत की जाती है यानी सबसे जो आहिस्ता और आ, स्लो स्पीड है कुराने करीम को पढ़ने की तिलावत करने की वो तरतील कहलाती है अब तरतील से कदरे तेज आ, स्पीड हो जाए पढ़ने का अंदाज तेज हो जाए तो उसको हम तदवीर से ताबीर करते हैं कुरान करीम को तरतील से कदरे तेज़ लेकिन यहाँ पर भी शरत अहकाम तजबीज का ख्याल रखना है और अहकाम तजबीज का ख्याल रखकर पढ़ना जैसे नमाज में जहरन पढ़ा जाता है तो नमाजों में कुरने करीम के पढ़ने की जो कह लें अंदाज है पढ़ने का जो उसूब है जो रफ्तार है वो कदर तेज होती है और उससे भी कदर तेज़ रफ्तार जो है वो असलावी में होती है हदर उसको हदर कहते हैं कुरान करीम कोयद तजवीज की राहत रखते हुए तदवीज से तेज पढ़ना अब उससे भी कदरें तेज है लेकिन हदर में जो तेज़ पढ़ने की हद है वो ये है कि कवायद तजवीज़ जो है वो मलहूज खाते रखी जाए अगर इतनी रफ्तार ज्यादा हो जाए कि कवायद तजवीद को पढ़ने वाले कारी साहिब या कोई भी पढ़ने वाला मलबूज़ खातिर नहीं रख रहा रफ्तार तेज होने की वजह से कवायद तजवी की अदायगी दुरुस्त नहीं हो रही या कर ही नहीं रहा तो फिर हदर उसको हम हदर नहीं कहेंगे वो फिर लहन में चला जाएगा वो हदर नहीं कहलाएगा वो वो अंदाज और उसलूब लहन में जिसको हम गलत कहते हैं गलती अगर लहन की भी किस्में हैं उसमें चला जाएगा जिस तरह हमारे यहाँ आमतौर पर बर सगीर में नमाज तरामी में ज्यादातर उफाज पढ़ते हैं बड़ी रफ, तेज़ रफ्तार के साथ हती के जो साम होते हैं पीछे सुनने वाले उनको समझ ही नहीं आती तो ये तरीका दुरुस्त नहीं है इस इसको बेहतर करने की ज़रूरत है कि हदर यानी इतना तेज पढ़े कि कवायद तजवीज जो है उनको मलहूज़ खातिर रखा जाए हदर में ज़रूरी नहीं है कि सब के पढ़ने का अंदाज़ एक जैसा हो रफ्तार एक जैसी हो अपना लहजा अपना तरीका उससे हदर में रफ्तार में जो है ना वो तेज़ी और आहिस्तगी आ सकती है किसी के पढ़ने वाले की साल मश्क उसकी उसकी महारत और इस तरह ये चीज़ें थोड़ी असरअंदाज होती हैं लेकिन फिर भी हमारे यहाँ तौर पर जो कुरान अरब नमाज तरावी में पढ़ते हैं वो हदर ही होता है तो बहरहाल हदर सबसे तेज पढ़ने का अंदाज है कुर करीम को लेकिन इसमें भी ये शरत है कि कुर करीम पढ़ते हुए लहन से बचे जैसे हमारे यहाँ जैसे कि मैं पहले अर्ज कर चुका नमाज त्रावी में पढ़ते हैं और समझ ही नहीं आती तो ये तो तरीका दुरुस्त नहीं है ये तो बिल्कुल नामुनासिब तरीक़ा है और ये तरतील के ख़िलाफ़ है तो कुर करीम में फरमाया गया है ना वरअीला तो को तरतील से पढ़ो वहां पर तरतील का मतलब है तजवीदरूफी वोहाली रजी ला ला उनकी तरफ मंसूब है कि हरूफ को खूबसूरत करके पढ़े खूबसूरती क्या रफ की कि उसको उसके मखरज के से अदा करे जहाँ से वो अदा होता है और साथ ही उसकी जो सिफात है कि उसको मोटा करना है बारीक करना है लम्बा करना है उसको कैसे अदा करना है उसको भी मलूद खातिर रखा जाए वह तजवीज़रूफ मखारिजा के हरूफ के मखारिज से अदा करे और सिफात को पेश नजर रखते हुए तो ये तीनों शक्लों में वहाँ पर जो तरतील सूरे मुजम्मिल में बयान हुई है उसको मलहू खातिर जाएगा अगर उसको मलहूज खातिर नहीं रखता तो ये लहन में आता है लहन का लोगी माना गलती है आगे इसकी जो माहरीन फ़न है उसको जो है ना उन्होंने आगे दो किस्मों में तकसीम किया को तजवीज़ के खिलाफ और गलत अदा करने को लहन कहते हैं लहन की दो किस्में हैं लहन जली लहन खफ़ी लहन जली के माना वाजे और बड़ी गलती के हैं ूफ के मखारिज सिफात लाजिमा और हरकत सकनात में गलती करना लहन लहन जनी कहलाता है लहन जली कहलाता है ये हराम है इसी तरह रूफ़ मद्दा की गलती भी लहन जली में आएगी अगर रूफ मद्दा को सही अदा नहीं करता या उनकी अदायगी में जो है ना उसको दुरुस्त तरीका नहीं आता कि जबर को दबल करेंगे तो फिर अलीफ पैदा होगा जेर को डबल खेचेंगे तो या पैदा होगी पेश को डबल खेचेंगे तो वह पैदा होगी अगर कोई पढ़ने वाला ऐसे नहीं कर रहा तो वो तो कुराने करीम के मानी में ही तब्दीली का मुझे बन दिया इसी तरह अल्लाह ने जली की फिर आगे जिस तरह के आ, आ, यह, किस में की उन्होंने है कि इसकी पांच अकसाम है तो एक हरफ की जगह दूसरा हरफ पढ़ दे आइन को हमजा पढ़ दे आलिम है अलीम पढ़ दे ठीक है असरीफ है जैसे असफ उसको अज पढ़ दे कल्ब को कल्ब पढ़ दे यानी ही बदल दे हमजा से बदल दे जली में आ, आएगा किसी हरफ को उसकी असल से घटा कर पढ़ना वही ना रूफ मद्दा वाली गलत इसमें आ जाएगी वला तक रबा इसको वाला तबा पढ़ दे को जयफ ही पढ़ दे आराफू को आराफू पढ़ दे आरफु रब्बाह आराफू तो रबाह वाओ या और अलीफ़ मद्दा की गलती जो है ये भी में थे। किसी अरफ को उसकी असल से बढ़ाकर पढ़ना हाँ हरूफ मद्दा पैदा कर दे कि हरूफ मद्दा को पढ़े ही ना दूसरा नाअबू को लंबा करेगा दाल को ना अब वाओ पैदा हो जाएगी नस्ताइन को नस्ताइन गैरी को गैरी तो ये रूफ़ मद्दा जहाँ ना हो वहाँ लंबा करके रूफ़ मद्दा को पैदा कर दे तो ये भी लहने जली मुतहरक की जगह साकिन और साकिन की जगह मुतहरिक पढ़ना अर सल ना को अरा ना पढ़ देना तो यानी साकिन को मुतहरिक और मतहरिक को साकिन पढ़ना ये भी लहने जली में आता है यानी ये वाज गलतियाँ हैं और ये इस तरह की गलतियाँ की जिनसे कुरने करीन का कर जो तर्जमा है उसमें तब्दीली बाकी हो जाती है मुश्दत की जगह मुखफ या मुख के लिए मुश्दत पढ़ देना अना रबी रबी को रबी मिल्लता को मिलता पढ़ देना तो ये वो लहन जली की पांच सूरतें हैं जो मैंने आपकी खिदत में पेश की ये तहवीर तजवीद वाले जो कारी साहिब हैं उन्होंने बहन किया लाने खफी तहसीन हरूफ से तल्लुक रखने वाली सिफात में गलती को लाने खफी कहते हैं मसलन गन्ना की जगह गन्ना ना करना जबर या पेश वाली राग को पुर पढ़ने की बजाय बारीक पढ़ना या पुर लाम को बारीक पढ़ना ये गलती लहने खफी है और ये यानी जो ूफ पुर पढ़े जाने हैं जिनको मुफक्कम पढ़ा जाना है मोटा करके पढ़ा जाना है उनको बारीक पढ़ दे और जिनको मुरक्क पढ़ना है बारीक पढ़ना है उनको मोटा पढ़ दे तो ये जो है ना लहाने ख़फी में आता है तो ये कुरने करीम की तिलावत के आदाब थे कि किन किन तरीकों से हम कुर करीम को पढ़ सकते हैं और कैसी कैसी गलतियाँ पर पढ़ने वाले करते हैं उम्मीद है कि इस, जो इस सबक से जो तलबा को जरूर फायदा होगा और वो जो तौर पर गलती की जाती है पढ़ने में उससे बचने की कोशिश करेंगे अल्लाह तला हमें दुरुस्त कुरान करी पढ़ने की तोफ़ी क़ा फरमाए आमी